हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं मिस्टर मन्नेम अवान टेक की तरफ से। आइए आपको सेंसर के बारे में बताते हैं। इसको कैसे चेक किया जाता है, सेंसर को कैसे इसको एक ओपन क्लोज कंटैक्ट देखे जा सकते हैं। तो चलिए इसको चेक करते हैं। ये इसके जो है ना ब्लू एंड रेड, ये इसकी सप्लाई सी वायर है। इसकी 24 वोल्ट डीसी, ये इसकी कंटैक्ट है। ये वन ओपन है, एक क्लोज है। चलिए इसको टेस्ट करते हैं मीटर के साथ इस सेंसर को। इसके ऊपर ऑलरेडी ड्राइंग बनी हुई है, आप देख रहे हैं। कोई मुश्किल नहीं है, ओपन क्लोज ही बता रहा है, सब कुछ बता रहा है। और साथ इसकी ये वेरिएबल लगी हुई है सेंसिंग कराने के लिए। अभी इसको सेंस करवाता हूँ अभी लगा के। अभी मैंने इसको सप्लाई दी है ये, तो ये हमारा सेंसर ऑन हो गया है। अभी देख रहे हैं रेड इंडिकेशन ऑन है। यहाँ से इसको सेंस करवा सकते हैं आप। यहाँ से देखा अभी बंद हो गया ना, सेंस करवाने के लिए अभी सेंस कर रहा है। देखें ये यहाँ से सेंस किया जाता है इसको। देखो ना, ये ऑफ हो गया, ये ऑन हो गया, तो यहाँ से सेंसिंग की जाती है। अभी आउटपुट हमने कंटैक्ट देखना है, तो हमारी सप्लाई कहाँ में रही है। अभी हमने इसको डीसी पे लगाया, यहाँ से हमने फेस आउट लेना है। तो यहाँ से ये फेस आउट हो रहा है ब्लैक में। तो अभी मैं इस न्यूट्रल में लगाऊंगा तो हमारे वोल्टेज आ जाएंगे। देखें ना, ये हमारे वोल्टेज आ रहे हैं। ये देखें ना, वोल्टेज निकाल रहा है बाहर, 12 वोल्ट निकाल रहा है। ये जो ये ओपन कंटैक्ट है, ये हमारा क्लोज कंटैक्ट है। देखो ना, इसमें वोल्टेज नहीं आ रहे, बिल्कुल वोल्टेज है। तो ये हमारा होता है जब सेंसर को सप्लाई दी जाती है तो पहले होल्ड हो जाता है कंटैक्ट। जब ऑफ होता है तो उस पर क्लोज पॉइंट मिल जाता है। जब सेंस करवाता है ना आगे से, यहाँ से आगे सेंस करवाएंगे आप यहाँ से, तो अभी हमारी सप्लाई आउट होगी। अभी यहाँ से, तो यहाँ से मैं न्यूट्रल के ऊपर चेक करूँगा। देखिए ना 30 वोल्ट आ रहे हैं हमारे। तो ये हमारा दूसरा कंटैक्ट है, ये क्लोज। देखिए 21 आ रहे हैं इसमें, 21 आ रहे हैं वोल्टेज। तो ऐसे ही सेंसर को चेक किया जाता है। मेरी वीडियो आपको पसंद आई है ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।